गुड मॉर्निंग दोस्तों आज कुछ अलग करने का मूड है ट्रैवलिंग एक्सपेडिशन और ट्रैकिंग एडवेंचर्स बहुत हो गया तो आज मुझे लगा कुछ अलग जो रोज़ हमारी जिंदगी का हिस्सा है वो करना चाहिए मैं बहुत दिनों से घर पे खाना खा खा के बोर हो गया हूँ हालाँकि मुझे बाहर का खाना अच्छा नहीं लगता पर आज मैं कुछ बाहर का खाना चाहता हूं और आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं। आज मेरी कोशिश है कि पटाया में रेस्टोरेंट्स को एक्सप्लोर करूं। आज मैंने एक रेस्टोरेंट चुना है जिसमें आप लोगों को दि, दिखाने और खाने जा रहा हूं हैदराबाद की फेमस बिरयानी चौकी मत। हैदराबाद की बिरयानी यहाँ पटाया में भी अवेलेबल है और उसी फ्रेगनेंस उसी टेस्ट और उसी स्मूथ जायके के साथ चलिए आइए पहुँचते हैं उस रेस्टोरेंट में और टेस्ट करते हैं और फिर मैं आप लोगों को बताता हूँ उसकी खासियत और आप लोगों को बताता हूँ उसका टेस्ट चाओ दोपहर के ग्यारह बज के बीस मिनट और मौसम बिल्कुल धूप निकली हुई जबरदस्त चमकदार ज्यादा गर्मी नहीं है ये मेरे घर के बाहर का हिस्सा है मैं कभी आपको मेरा घर भी अंदर से दिखाऊंगा और अभी फिलहाल चलते हैं क्योंकि मैंने ब्रेकफास्ट नहीं किया है और मुझे भूख भी लग रही है तो चलते हैं उस रेस्टोरेंट की तरफ और पटाया में इंडियन रेस्टोरेंट की कमी तो है नहीं जब मैं 10 साल पहले आया था तो यहाँ पे अगर मैं गलत नहीं हूं तो चार या पांच इंडियन रेस्टोरेंट हुआ करते थे खाना एक का का ही बढ़िया हुआ करता था पर अब चूंकि इंडियंस ट्रैवलर्स का यहाँ पे थाईलैंड में आना और आ... ट्रैवलिंग बहुत ज्यादा बढ़ गई है इस कोविड के प्रकोप से पहले आप ये मान के चलिए कि करीब सौ से ऊपर इंडियन रेस्टोरेंट यहाँ पटाया में है और जो वेज रेस्टोरेंट है प्योर वेज रेस्टोरेंट वो तो मुश्किल से दो या तीन रेस्टोरेंट हैं बाकी सारे इंडियन कुजीन के मिक्स जहाँ पे वेज और नॉन वेज दोनों सर्व होता है उस तरह के रेस्टोरेंट्स हैं मैं आज आपको जिस रेस्टोरेंट के एक्सपीरियंस पे लेके जा रहा हूँ वो दोनों तरह का खाना सर्व करता है वेज और नॉन वेज मैं बहुत जल्द आपको आ, प्योर वेज रेस्टोरेंट्स का आ, खाना भी खिलाऊंगा वहाँ के डिशेस का भी एक्सपीरियंस कराऊंगा पर आज शुरू करते हैं वेज और नॉन वेज दोनों खाना जो सर्व करता है उस तरह के रेस्टोरेंट से ये मेरे सामने आप मोटरसाइकिल पे लगी हुई छोटी सी गाड़ी जिसको देखकर शोले के अमिताभ बच्चन और धर्मेंद्र जी याद आ जाते हैं क्योंकि तो वो ऐसा ही कुछ हुआ करता था वो बिना छतरी की हुआ करती थी ये छतरी के साथ है ये थाईलैंड में कम्बोडिया वियतनाम और लाओस जितनी भी साउथ ईस्ट एशिया की जो इंडिया नेबरिंग कंट्रीज है उनमें ये वाला व्हीकल बहुत यूज होता है सामान बेचने के लिए इसको वैसे तो आप मोटरसाइकिल कार्ट कहेंगे लेकिन थाई भाषा में इसको सलैंग कहते हैं एस ए एल ए एन जी इस पे बहुत सारा काम ये लोग लेते हैं इस पे किचन भी चलती है इसपे खाना भी बेचा जाता है और इस पे कोल्ड ड्रिंक कॉफी चाय इस तरह का स्टॉल भी बना हुआ होता है इस पे आइसक्रीम भी बिकती है आइसक्रीम तो इसी तरह के व्हीकल पे कार्ट पे ठेले पे इंडिया में भी बिकती हैं वहाँ पे साइकिल होती है मोटरसाइकिल्स की जगह पे मैंने देखा क्वालिटी और वॉल्स और सबकी अलग अलग व्हीकल्स होती है मैंने देखा वहाँ पे इंडिया में बट यहाँ पे ये एक स्टेप ऊपर है तो दोस्तों अब मैं पहुंच गया उस रेस्टोरेंट पे ये उस रेस्टोरेंट के आसपास का नज़ारा ये एक होटल है सेंटारा नोवा एंड स्पा जिसके बगल में ये वाइट रंग की बिल्डिंग अमारी और इधर ये इसके पीछे एक इंडियन होटल और है बहुत ही फेमस होटल है पटाया में ये होटल अभी नया बना है इसका नाम मुझे ठीक से पता नहीं मैंने मोड बोर्ड देखा था पर मैं भूल गया तो ये रेस्टोरेंट है ये रेस्टोरेंट का नाम न्यू प्राइड ऑफ इंडिया रेस्टोरेंट ये मेन uh, एरिया में रेस्टोरेंट नहीं पड़ता पर यहाँ आने की वजह बहुत ख़ास है क्योंकि यहाँ पे जो खाने की क्वालिटी और uh, जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ वो बिल्कुल अलग है मैं पहले खा चुका हूँ पर इन मैं आप लोगों को शायद शेयर करने के लिए आज यहाँ पे आया हूँ और चूँकि मेरा आज यहाँ की एक स्पेशल डिश है वो खाने का मन था तो चलिए आइए अंदर चलते हैं और देखते हैं कि क्या एक्सपीरियंस रहता है यहाँ का ये इस होटल का नाम रेस्टोरेंट का नाम मैं आपको बता ही चुका हूँ न्यू प्राइड ऑफ इंडिया और ये साउथ इंडियन एंड नॉर्थ इंडियन फूड दोनों सर अब मेरा खाना ऑलमोस्ट आ रहा है चलिए देखते हैं ये क्या आया है ओहो ये है प्योर पुदीने की प्योर पुदीने की चटनी यस जो बिरयानी हैदराबाद बिरयानी पुदीने के बिना बनती नहीं है आपको भी इसका एक्सपीरियंस है यस सर इसीलिए इसको दम बिरयानी कहा जाता है ओके ओके एंड वंस यू पुट इन योर माउथ चलिए ट्राई करते हैं देना लेट यू नो कि ये कैसा था और ये चिकन के पीसेस और ये पुदीने की चटनी तो अभी अपन शुरू करते हैं ये खाना फिर मैं आपको बताता हूँ कि कैसा रहा मेरा ये बिरयानी खाना तो ट्राई करते हैं इस बिरयानी का टेस्ट भूख के मारे वैसे ही जान निकली जा रही है ऑथेंटिकल हैदराबाद बिरयानी का टेस्ट बहुत बढ़िया ये था, था। मैंने सारी बिरयानी ख़त्म कर दी और लाजवाब अभी ये मेरे साथ की टेबल पे बैठे हुए एक सज्जन मैं इनको जानता तो नहीं हूँ पर फिर भी इनसे पूछते हैं कि आपने बिरयानी खाई अभी हाँ बिल्कुल खाई है तो कैसी लगी बिरयानी आपको देखिए मैं बहुत दिनों से सोच रहा था कि ऐसी बिरयानी मिल जाए जिसमें ऑथेंटिक हैदराबाद का फ्लेवर हो मतलब एकदम बैलेंस हो और कई जगह मैंने कोशिश की यहाँ पर ट्राई किया लेकिन वो बात नहीं आई जो हैदराबादी बिरयानी की जो खासियत होती है वो वो चीज़ नहीं है तो खाने का टेस्ट आपको कैसा लगा इस बिरयानी का टेस्ट आपको कैसा लगा देखिए इंडियन जो मसाले बिरयानी में डलते हैं एकदम उस बिरयानी की खासियत यही होती है कि आपको मसाले बराबर डालने होते हैं थोड़ा इधर उधर ज़्यादा होने से भी गड़बड़ हो जाती है टेस्ट चले जाता है कम होने से भी टेस्ट चले जाता है तो यहाँ पर मैंने जो आज बिरयानी खाई है एकदम परफेक्ट थी मतलब उमदा और उसके अलावा जेब के लिए भी बहुत बढ़िया थी इन देंस कि आजकल आपको पता है कि कोविड चल रहा है तो 50 वाट में बिरयानी मिल रही है वो भी हैदर, हैदराबादी ऑथेंटिक बिरयानी तो आप सोचिएगा कि मैं मैंने तो फैसला कर लिया है कि हफ़्ते में कम से कम तीन दिन आके यहाँ पर हैदराबादी बिरयानी खाऊंगा तो वैसे भी मैं हैदराबाद से हूँ तो मुझे घर की याद आ, याद जो कभी आती है तो हैदराबादी बिरयानी खाने से पुरानी यादें ताज़ा हो जाती है तो बटाया में मुझे इतनी बढ़िया बिरयानी मिल रही है मेरा मन खुश हो गया है और मैं सभी लोगों को रेकमेंड करूँगा एटलीस्ट एक बार आप आके ये बिरयानी ज़रूर ट्राई करिएगा आपका भी मन बहुत खुश हो जाएगा बिरयानी में सबसे पहले तो चिकन को मैरिनेट कर किया जाता है आधा घंटे पौने घंटे के लिए कभी कभी एक घंटे के लिए करा जाता है दही के साथ के अंदर उससे उसकी जो खुशबू उसकी जो अरोमा है उसका जो फ्लेवर है उसका जो टेस्ट है वो रहता है उसके बाद हम लोग प्योर बासमती चावल में ये बिरयानी बनाते हैं जो मेरे खाते पटाई में और मेरे खाते पटे में और कोई करता नहीं है हम लोग ये दाम में जो बिरयानी दे रहे हैं तो प्योर देखो तो बिरयानी जब तक उसमें बासमती चावल नहीं है तो बिरयानी का मतलब ही नहीं होता है तो आप इसी हिसाब से हम लोग बिरयानी चावल बिरयानी राइस के अंदर ये चिकन बिरयानी दे रहे हैं जो हैदराबादी दम बिरयानी बनी जाती है और उसका जो टेस्ट है वो ऑथेंटिक है जैसे आपको ऐसे ही लगेगा कि आप इंडिया में बैठ के खा रहे हो और उसकी जो हमने बनाने की जो हांडी होती है हैदराबाद की वो भी स्पेशल वो हमने स्पेशल इंडिया से मंगाई कि भाई हमारा सब कुछ वो स्टैंडर्ड एंड टेस्ट एंड एवरीथिंग एं विल बी सेम अभी ये जो बिरयानी है बिरयानी में जो मसाला होता है वो उसकी जान होती है हम लोग स्पेशल मसाला उनके लिए स्पेशल हमने बनाया है स्पेशल बिरयानी के लिए ही बनाया है तो वो मसाले डाले जाते हैं और ऐसे भी जो इंडियन मसाले होते हैं वो इम्यूनिटी बूस्ट होते हैं दूसरे किसी कंट्री में इतने इतने मसाले नहीं खाते कि इम्यूनिटी होती है तो हमारे जो मसाले हैं उसमें इम्यूनिटी पावर ज़्यादा है तो आप ये खाने से इसलिए हमने सोचा कि भाई हम लोग बिरयानी को ज़्यादा प्रमोट करें थाईलैंड में भी लोकल पब्लिक को प्रमोट करें जिससे उनका भी इम्यूनिटी पावर बढ़े कोरोना की महामारी भी चल रही है पैनाडेमिक चल रहा है तो उसके अंदर भी वो वायरस के आगे में फाइट कर सके एंड वी आर इन थाईलैंड सो वी वॉन्ट टू हेल्प थाई पीपल ऑल्सो तो यू टू बूस्ट इम्य इनका रियली पैकिंग भी बहुत सारे डब्बे जा रहे हैं अभी करीब मैं शूट कर... मैं खा रहा था तो मैं शूट नहीं कर पाया मैंने देखा करीब 25-30 डिब्बे तो इनके पैक होके जा रहे थे और ये 10-15 डिब्बे और पैक था। ये इसका कॉस्ट आपने 50 भात यानी कि इंडियन करेंसी में अगर मैं बात करूँ तो सिर्फ एक सौ बीस इसकी कॉस्ट आती है तो एक सौ की कॉस्ट में बिरयानी अगर इंडिया में बिके तो चलो फिर भी ठीक है पर यहाँ तो आप सिर्फ पचास भात में बेच रहे हैं यहाँ की कॉस्ट पचास भात ही बैठती है तो क्या इसमें आपको नुकसान नहीं होता और या आप बहुत कम प्रॉफिट पे काम कर रहे हैं मतलब मैं जानना चाहता था सर एक बात तो यही है कि जैसे अभी पैनडमिक चल रहा है सब जगह क्राइसिस है अगर हम कोई भी चीज़ अपनी ज़्यादा प्रॉफिट मार्जिन से बेचेंगे तो हम बैठ नहीं पाएंगे सबको सर्वाइव करना है और पूरा समाज का बाँसरे का सब देख के हमने सोचा कि, कि भाई पचास बात रखे और मामूली उसमें प्रॉफिट रखें कि भाई जिसमें हमको लॉस ना हो हमारी भी गाड़ी चला लोगों को भी यही लगे इसलिए बहुत लेस कॉस्ट के अंदर लेस प्रॉफिट में हम, हम सर्व कर रहे हैं वेरी गुड वेरी गुड और आप आ, एक दिन में मैं मान के चलूँ आपकी स्पेशलिटी बिरयानी है बिकॉज बहुत दूर तक मैंने आपकी बिरयानी का नाम सुना है तो ये बिरयानी के आप एक दिन में कितनी प्लेट्स या कितने पैकेट्स जो आप बता रहे थे कि आप सर्व भी करते हैं डिलीवरी भी करवाते कर हैं डिलीवरी पकड़ लो या सीट, सीट इन का पकड़ लो जो भी पकड़ लो हम लोग तीन सौ साढ़े तीन सौ बिरयानी हमारी चली जाती है और कभी कभी तो ऐसे तो सैटरडे संडे फ्राइडे सैटरडे संडे अभी हॉलीडे आए तो ज़्यादा ऑर्डर आते हैं कभी कोई कोई किसका देर में कुछ फंक्शन है तो वो भी यह करें क्योंकि हम लोग की बिरयानी फ़ेमस हो गई आज की तारीख़ में तो एक दिन तो समझो कभी-कभी 500 के आसपास 500 थोड़े नीचे चला जाता है लेकिन साढ़े 350 के यूजर जस्ट सी एवरेज इज अबाउट 350 टू 500 मैं बस अब खाना खत्म करके उठने ही वाला हूँ तो मैंने देखा कि इनका ये पैकिंग का भी कार्यक्रम बहुत जोरों से चल रहा है ये लेडी खड़ी हुई थी तो इनसे पूछता हूं कि ये कितने पैक लेके जा रहे हैं स्वादिष्ट खा यू लाइक तो फूड ऑफ दिस रेस्टोरेंट तो So you eat every day, or you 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 bring uh, food from here many times. Uh, today, how many pack you are buying? Uh, seven box. Seven box. So how long you buy from here? Uh, got from here for long time. Long time. So, aloi mai? Aloi ka. Very good, very good. Thank you. Aloi ka matlab Thai स्वादिष्ट uh, बहुत डिलीशियस, बहुत ही शानदार। आइए चलिए इनकी किचन का मुआयना करते हैं ये लेडी यहाँ पे काम कर रही हैं सब्जियाँ काट रही हैं <laughs> स्वादीखा और किचन बिल्कुल साफ यानी कि अगर आप यहाँ पे खाना खा रहे हैं तो हाइजीन का कोई प्रॉब्लम नहीं है ये आप यहाँ पे शेफ़ हैं मुझे बताया अच्छा आपका नाम रणदीप है मतलब आप यहाँ पे शेफ है ओके yes, okay. आप बिरयानी जो मैं अभी मैंने खाई वो कहाँ है बिरयानी ओके okay. ये तो बड़ा वाला भगोना यहाँ पे तैयार रखा हुआ है ओके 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 खुशबू वैसी है जैसा मैंने खाया तो इसका मतलब मुझे इसी भगोने से आपने बिरयानी दी थी वेरी गुड वेरी नाइस तो रणवीर जी आपको यहाँ ये बिरयानी बनाते हुए कितना टाइम हो गया मेरे को पाँच, साल हो पाँच साल तो आप इंडिया में कहाँ से रहने वाले हैं इंडिया हिमाचल हिमाचल अरे वाह मैं पंजाब से हूँ आप हिमाचल से कौन सी जगह हिमाचल से डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर हमीरपुर मेरे बहुत सारे दोस्त वहाँ से हैं चलिए आपने जो तो बिरयानी खिलाई आपके हाथ की बिरयानी खाई बहुत बढ़िया लगा थैंक यू बहुत बहुत धन्यवाद आपका तो ये रणवीर जी हैं जो हमें ये खाना बना के चलिए चलते हैं अब अपने काम धंधे पे खाना खा लिया पैसे दे दिए अब चलते हैं अगली दिहाड़ी पूरी करने सी यू चाओ